अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, आज मैं आपको बताऊंगी खुशक खांसी की वजूहात और उसका इलाज, और मैं ये भी बताऊंगी कि जो खुशक खांसी है वो इंसान को नुकसान देती है या नहीं, या उसका इलाज फौरी करवाना पड़ता है या देर पा भी हो जाए तो किसी किस्म का कोई मसला नहीं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया पहले सब्सक्राइब कर लें, साथ वाले बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। चलें हम वीडियो शुरू करते हैं। मौसम गर्मा में गले में खराश, खांसी, नज़ला और ज़ुकाम हर दूसरे फ़र्द का मसला है। हम सब खुशक खांसी और गले की खराश को दूर करने के लिए तमाम तर कोशिशें कर रहे होते हैं, लेकिन आप कभी कभार इसकी वजूहात को जानने की जब कोशिश करेंगे तो ये खुद ब खुद दूर हो जाएगी। अगर आप नहीं जानना नहीं आप जानते तो मैं आज आपको बता देती हूँ कि खुशक खांसी की मुमकिन तौर पर क्या वजूहात हो सकती हैं, इस पर किन घरेलू टोटकों के ज़रिए काबू पाया जा सकता है। अगर घरेलू टोटके आप पर असर ना करें तो समझ जाएं आप किसी बड़ी बीमारी का शिकार हैं, आप फौरी टेस्ट वगैरह अपने करवाएं। खुशक खांसी आम तौर पर वायरल यानी वबाई भी होती है, जबकि इसकी दीगर वजूहात नज़ला और ज़ुकाम या किसी किस्म की एलर्जी भी हो सकती है। खुशक खांसी का अगर बरवक़्त इलाज ना किया जाए तो आगे जाकर दमे या किसी दूसरी बड़ी बीमारियों का शिकार बन सकता है। खुशक खांसी पर काबू कैसे पाना है? अगर आपको खुशक खांसी है तो जो मैं आपको चीज़ें बताऊंगी इन पर आप अमल करें। खुशक खांसी पर काबू पाना आसान है, अगर आप पा सकते हैं, कोशिश करें तो आप पा लेंगे। अगर फिर भी ये ठीक ना हो तो आप डॉक्टर के साथ लाजमी रुजू करें ताकि आप खुशक खांसी से बहुत जल्द निजात पा सकें और किसी बड़ी बीमारी का आप शिकार ना हों, क्योंकि जब हल्की मुल्की बीमारियां होती हैं उसका इलाज करना इंसान के लिए बहुत आसान होता है, वरना इंसान के लिए बहुत ही मुश्किल हो जाती है जब इंसान पर कोई बड़ी बीमारी लाहिक अचानक हो जाए। नंबर 1, खुशक खांसी पर काबू पाने के लिए नमक और नीम गर्म पानी के गरारे करना बेहद मुआवन साबित हो सकता है। नंबर 2, हल्दी या गर्म पानी की भाप लेना भी मददगार साबित होता है, इससे भी खुशक खांसी दूर हो जाती है। नंबर 3, अगर आपको खुशक खांसी है तो आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं और ऐसी ग़िज़ाओं का इस्तेमाल करें जिससे गला खुशक ना रहे। उसके बाद नंबर 4 है अनानास के अंदर ब्रोमेलिन है, इस नामी का जो जुज़ पाया जाता है वो जिसमें बेहतरीन एंटी इन्फ्लामेटरी खासियत पाई जाती है। ये खुशक खांसी में ताज़ा अनानास इस्तेमाल करना भी बहुत ज़्यादा मुफीद है। जब आप ताज़ा अनानास इस्तेमाल करेंगे इसके साथ आपकी जो खुशक खांसी है वो बहुत जल्द दूर हो जाएगी। नंबर 5, बहुत सी जो खुशक मसाले जात एंटी इन्फ्लामेटरी खासियत पाई जाती है जो कि गले में खराश और खांसी के ख़िलाफ़ मुआवन साबित होते हैं। इन मसाला जात में दालचीनी काफ़ी मुफीद है। इस तरह की चीज़ों का जब आप इस्तेमाल करेंगे इसके साथ भी आपकी खुशक खांसी दूर हो जाएगी। अगर नंबर 6 है कि आपको ये चीज़ें ना मिल सकें तो आप पुटकंडा एक पौधा है वो आप लेकर आएँ, ला के उसे साए में खुशक करें। याद रखें अगर वो धूप का खुशक हुआ होगा वो आप पर असर नहीं करेगा। उसको आपने चूल्हे पर रखना है, जब वो जलकर बिल्कुल राख हो जाए उसको आपने गैस की आग पर नहीं जलाना, आपने उसको कोयले की आग पर जलाना है। अगर गैस की आग पर भी जलाया जाएगा तो वो फिर भी असर नहीं करेगा, तो आपने कोयले की आग पर उसे जलाना है। जलाकर उसे आप शहद में मिक्स करके
استعمال کریں۔ جب یہ لوگوں کو بتایا جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں ہمیں آرام نہیں آیا، اس کی وجہ صرف یہی ہوتی ہے کہ وہ گیس کے چولہے پر اسے جلاتے ہیں یا کسی اور چیز کی آگ پر جلاتے ہیں۔ آپ نے صرف اور صرف کوئلے دہکتے ہوئے جو کوئلے ہیں اس پر اسے جلانا ہے تو وہ اثر کرے گا۔ دوسرے نمبر پر وہ دھوپ کا خشک کیا ہوا نہیں ہونا چاہیے، وہ سائے کا خشک کیا ہوا ہونا چاہیے۔ اگر سائے کا خشک کیا ہوا ہوگا وہ جلدی اثر کرے گا۔ سائے کے خشک کیا ہوا اور کوئلے کی آگ پر جلایا ہوا پٹکنڈا جو ہے وہ آپ نے اس کی راکھ جو ہے اس کو آپ شہد میں مکس کریں۔ شہد میں مکس کرنے کے بعد وہ رات کو بچوں کو لازمی چٹائیں۔ اگر کسی بڑے کا مسئلہ ہے تو 1 چمچ شہد میں آپ نے اس کو مکس کر کے کھانا ہے تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ایک خوراک سے ہی آپ کی خشک کھانسی دور ہو جائے گی اور آپ کو دوبارہ استعمال کرنے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے لائک شیئر کمنٹس کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔